आखिरकार ज्यादातर आर्मी वाले जर्मन शेफर्ड को ही पसंद क्यों करते हैं, जबकि जर्मन शेफर्ड से ज्यादा खतरनाक तो पिटबुल होता है। तो दरअसल बात ऐसी है कि जर्मन शेफर्ड एक साइलेंट अटैकर होता है जो बिना किसी चेतावनी की सीधा अटैक कर देता है, और ये बाकी कुत्तों से काफी समझदार होता है। जिसे एक बार अच्छे से ट्रेंड कर दिया जाए तो ये जिंदगी भर अपनी ट्रेनिंग को नहीं भूलता, और ये अपने मालिक के प्रति काफी वफादार होता है और एक तेज गति का शक्तिशाली खतरनाक कुत्ता होता है। बाकी आपका फेवरेट डॉग कौन सा है, कमेंट में जरूर बताएं। तो क्या है